नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज अज्ञे जी की असाध्य वीणा नामक कविता हम प्रस्तुत कर रहे हैं। आइए देखते हैं। आ गए प्रियंवद केस कंबली गुफा गेह, राजा ने आसन दिया कहा कृत्य हुआ मैं तात, पधारें आप, भरोसा है अब मुझको साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का गण दौड़ लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रख उसको हट गए। सभी की उत्सुक आँखें एक बार वीणा को लख टिक गईं प्रियंवद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरि प्रांतर से घने वनों में जहाँ तपस्या करते हैं व्रतचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्रकीर्ति ने मंत्र पूत जिस अति प्राचीन किरीट तरु से इसे गढ़ा था। उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे, अपने कंधों पर बादल सोते थे। उसकी करी कुसुंडों की सी डालें हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थीं परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके वत्कल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लो। उसकी गंधर्व प्रवण शीतलता से फण टिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्रकीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पूरी हुई साथ साधना साथ ही जीवन लीला। राजा रुके सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारथ दर्पचूर, कोई ज्ञानी गुणी आज तक इसे न साध सका। अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई, पर मेरा अब भी है विश्वास कृच्छ तप वज्रकीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंवद लो यह सम्मुख रही तुम्हारी वज्रकीर्ति की वीणा, यह मैं यह रानी भरी सभा, यह सब उदग्र पर्युत्सुक जनमात्र प्रतीक्षा माण। केश कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया वीणा उस पर रख, पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम। स्पर्श छुअन से छुए तार, धीरे बोला राजन, पर मैं तो कलावंत हूँ नहीं, शिष्य साधक हूँ, जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी, कीर्ति प्राचीन किरीटी तव। अभिमंत्रित वीणा ध्यान मात्र इनका तो गद गद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंवद, सभा ही भी मौन हो रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुककर उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रियंवद क्या सोता है? केस कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य, पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियंवद साध रहा था वीणा, नहीं स्वयं अपने को सोध रहा था। सघन निविड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीटी तरु को। कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे? कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही? भूल गया था केस कंबली राजसभा को, कंबल पर आमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फण पर थी आधारित, जिसके कंधे पर बादल सोते थे और कान में उसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियंवद। ओ विशाल तरु, सत सहस्त्र पल्लव वन पतझरों ने जिसका नित रूप संवारा, कितनी बरसातों कितने खदोतों ने आरती उतारी, दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनकथ
मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल को मोद भरी क्रीड़ा का कली। डाली डाली को कपा गई ओ दीर्घकाय। ओ पूरे झारखंड के अग्रज तात सखा गुरु आश्रय। त्राता महच्छाय ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप। मैं तुझे सुनूं, देखूं, ध्याऊं, अनिमेष स्तब्ध संयत संयुक्त निर्वाक। कहाँ साहस पाऊं, छू सकूं तुझे। तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से। हाथ करे आघात छीनने को तारों से। एक चोट में वह संचित संगीत जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों ने स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं, वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोद बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरुतात संभाल मुझे, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए। मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंकूं, तेरे अनुभव का एक एक अंतःस्वर। तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय गातू। तेरी लय पर मेरी सांसें भरें पुरें रीतें विश्रांति पाएं गातू। यह वीणा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अच्छत आत्मभरित रसविद तू गा। मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा स्मृति का श्रुति का। तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ, मुझे स्मरण है बदली कौंध पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटपट। घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना। चौके खग शावक की चिहुक। शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निदान। कुहरे में छन कर आती पर्वती गांव के उत्सुक ढोलक की थाप। गडरियों की अनमनी बांसुरी, कटफोड़े का ठेका, फुल सुंघने की आतुर फुरकन। ओस बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल की झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के ताल, लहरियों की सरसर ध्वनि, कुंजों का क्रंकार, कांद लंबी टिभ की पंखयुक्त शायक सी हंस बाला का। चीड़ वनों में गंध अंध उन्मत्त पतंग की जहाँ तहाँ टकराहट। जल प्रताप का प्लुप्त एक स्वर। झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार। पुकारों की यतिने संस्कृत की साएं शाएं। हाँ, मुझे स्मरण है दूर पहाड़ों के से काले मेघों की बाढ़। हाथियों का मानो चिंघाड़ रहा हो यूथ। घर घराहट चढ़ती बहिया की। रेतीले कगार का गिरना छप छड़ाप। झंझा की फुफकार तप्त। पेड़ों का अर्रा कर टूट टूट कर गिरना। ओले की कर्री चपत। जमे पाले में तनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन। ऐंठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना। हिमतुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप घाटियों में भरती। गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र गूंज, अनुगूंज सांस सोई सी खोई सी धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारें। गर्जन, घोर चीख, भूख, हुक्का, चिचियाहट। कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित जल पंछी की चाप। थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप अधीर अचंचल धीर। थाप भैंसों के भारी खुर की मुझे स्मरण है। उझक क्षितिज से किरण भोर की पहली जब तक तकती है ओस बूंद को, उस क्षण की सहसा चौकी सी सिरहन। और दोपहरी में जब घास फूस अनदेखे खिल जाते हैं, मौमाखियाँ असंख्य झूम उठती करती हैं गुंजार। उस लंबे विल में छड़का तंद्रालस ठहराव। और सांझ को जब तारों की तरल कंपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नम में तरल नयन ठिठकी। निशंक सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद, उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान मुझे स्मरण है। और चित्र प्रत्येक
स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको। सुनता हूँ मैं, पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको मुझसे शोक। वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ, मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूँ। सुनता हूँ मैं, पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान। मैं नहीं, नहीं, मैं नहीं, कहीं नहीं। ओ रे तरु, ओ वन, ओ स्वर संभार, नाद में संसृत, ओ रस प्लावन। मुझे क्षमा कर भूल अकिंचनता को मेरी। मुझे ओट दे ढक ले छाले ओ शरण्य। मेरे गूंगेपन को तेरे साये स्वर सागर का ज्वार डुबा ले। आ मुझे भुला, तू उतर वीर के तारों में अपने से गा। अपने को गा, अपने खकुल को मुखरित कर। अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध। अपने छाया तब वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त अपनी प्रज्ञा को वाणी दे। तू गा, तू गा, तू सन्निधि पा, तू खो, तू आ, तू हो, तू गा, तू गा, राजा जागे। समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां। अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा। किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पर्दा रखता जालिक मायावी। सधे करों से धीरे धीरे डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झनझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई। रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया। अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू, जिसमें सोता है अखंड ब्रह्मा का मौन। अशेष प्रभा में डूब गए सब एक साथ। सब अलग अलग एकाकी पार तेरे राजा ने अलग सुना। जय देवी यस्काय वरमाल लिए गाती थी मंगल गीत। दुंदुभी दूर कहीं बसती थी, राज मुकुट सहसा हल्का हो गया आया था। मानो हो फूल सिरिस का ईर्ष्या महत्वाकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने लुगड़े ने से झर गए। निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना, छड़ती बदली में एक कौंध कह गई। तुम्हारे ये मणिमाणक कंठहार पटवस्त्र मेखला किंकिड़ी, सब अंधकार के कण है ये, आलोक एक है प्यार अनन्य उसी की। विद्युल्लता घेरती रहती है रसभार मेघ को, थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है। आश्वस्त सहज विश्वास भरी रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना इसको, वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का। उसको आगंतुक मुक्ति का आश्वासन, इसको वह भरी तिजोरी में सोने की खनक। उसे बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुद बुध। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी। एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया। एक तीसरे को मंडी की ठेल मठेल गाहकों की आस्पर्धा भरी बोलियां। चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवे को लोहे पर सधे हथौड़े की समचोटें, और छठे को लंकर का कसम सा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक। बटिया पर चमरौधे की रूंधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते हुए जल की छुल छुल। इसे गमक नट्टिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल, इसे संझा गोधूली की लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरू नाद। उसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजृंभ विकराल काल। सब डूबे तिरे छिपे जागे, हो रहे वंशवद स्तब्ध। इयत्ता सबकी अलग अलग जागी। संगीत हुई पा गई विलय, वीणा फिर मूक हो गई। साधु साधु राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल। जनता विह्वल कह उठी धन्य, हे स्वरजीत धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख ढकमानो, गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्ध माँ। हट जाए पीठ से दुलराती, उठ खड़ा हुआ बढ़ते राजा का हाथ उठाकर आवर्जन
बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं, न वीणा का था, वह तो सब कुछ की तकथा थी। महाशून्य, वह महामौन, अविभाज्य, अनाप्त, अद्रवित, अप्रमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है नमस्कार। मुंडा प्रियवद केश कंबली लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठकियों, मेरी वाणी भी मौन हुई।